आप 100% नहीं जानते होंगे। यदि जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। किस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? इसका सही आंसर है मैट्रिक पेड़, जो कि अमेरिका के जंगल में पाए जाते हैं। इस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है।